हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपना चैनल रामवाण मेडिसिन में, जहां आपको हर प्रकार की दवाइयाँ तथा उसके यूजेस के बारे में बताते हैं। सो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड प्रेस द बेल आइकन। हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ट्रिकोल सिरप के बारे में, जो कि ये सिरप बच्चों के लिए होती है। बच्चों को सर्दी जुकाम हो तो इसे यूज़ कर सकते हैं, और हम बात करेंगे इसे यूज़ कैसे करें, इसका क्या प्राइस है और इसका साइड इफ़ेक्ट क्या है। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये ट्रिकोल सिरप है जो कि सैरले कंपनी की है। दोस्तों, अगर हम इसकी प्राइस की बात करें तो इसकी 60 ml का प्राइस 60 रुपये है। दोस्तों, ये सिरप आपको किसी भी केमिस्ट में आसानी से मिल जाएगी। चलिए हम बात करते हैं इसका कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, ट्रिकोल सिरप के पर 5 ml में फेनिलेफ्रीन 5 mg और CPM 2 mg है। दोस्तों, यह एक बच्चों का सिरप है। दोस्तों, बच्चों में सर्दी जुकाम में बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है। दोस्तों, ट्रिकोल सिरप के 3 खुराक में ही बच्चे को आराम हो जाता। चलिए बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो दोस्तों, इस सिरप को बच्चे के कंडीशन और वेट के हिसाब से देते हैं। दोस्तों, मैं किसी भी दवाई को सेल्फ रिकमेंड नहीं करता। दोस्तों, कोई भी दवाई लेने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दोस्तों, इस सिरप को 5 ml और 2.5 ml दे सकते हैं। दोस्तों, इस सिरप के साथ साथ हमें एक ड्राई सिरप भी देना होता है जो डॉक्टर देता है। दोस्तों, जैसे मोनोसे 50 mg, मोक्सिकन CB ड्राई सिरप आदि देते हैं। दोस्तों, ड्राई सिरप लगाने से बच्चा जल्दी सही हो जाता है। धन्यवाद।